हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। देखिए ठंड शुरू हो चुकी है, तो आज ठंड में बनाएंगे हम गुड़ से बनने वाली मिठाई, एकदम सॉफ्ट और बहुत अच्छी होती है और खाने में भी स्वाद होती है और शरीर के लिए बहुत ही अच्छी होती है। इसमें सारे जो भी सामान हम डालेंगे वो सारा हेल्दी है। जोड़ों में दर्द, कंधों में दर्द, घुटनों में दर्द, हर चीज़ में ये मिठाई हमारे काम आती है। और जो मीठा नहीं खाना पसंद करता वो भी इस मिठाई को बहुत मन से खाता है। तो देखिए बनाना हम शुरू करते हैं। कढ़ाई ली है हमने, कढ़ाई में डाल देते हैं हम घी 2 चम्मच। देखिए, और घी बिल्कुल हमने शुद्ध लिया है, गाय का घी है, घर का। और देखिए गोंद लिया है हमने, सबसे मेन चीज़ है इसमें गोंद। तो गोंद को हम डाल देंगे घी के अंदर। घी हमारा अच्छे से गर्म होना चाहिए और इसको हम हाई फ्लेम पर भून लेंगे। गोंद हमने लिया है बारीक वाला, ज़्यादा मोटा गोंद नहीं लेना है, नहीं तो हमारा अच्छे से फूलेगा नहीं। अब देखिए बारीक गोंद था तो कितना अच्छे से फूल चुका है। देखिए इस तरह से एकदम फूल जाता है या सॉफ्ट हो जाता है। अब इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। देखिए इस तरह से ये मिठाई बनाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी बन जाती है और इसको आप बना करके स्टोर करके भी रख सकते हैं। जाड़ों में इसको ज़रूर बनाना चाहिए, खाना चाहिए। देखिए सारा गोंद हम इस तरह से भून लेंगे। और फिर से हमने डाला है घी और लिए हमने अलसी। अलसी बहुत अच्छी होती है इसमें, ये बहुत ही लाभदायक होती है शरीर के लिए, खासकर दर्द के लिए। जैसे घुटनों में दर्द है, कमर में दर्द है, जाड़ों में होता है ना, अक्सर सभी के दर्द होता है घुटनों में, कंधों में, जोड़ों में। तो ये अलसी हमारी बहुत अच्छी होती है और ये गर्म होती है, इसलिए इसे लड्डू में या मिठाई में ज़रूर डालना चाहिए। तो देखिए हमने ये भून ली है, ज़्यादा में नहीं भूननी है, नहीं तो ये ज़्यादा अगर हम इसको भून लेंगे तो ये कड़वी भी लग सकती है। तो इसलिए हमें हल्का सा ही फ्राई करना है। फिर से हमने हल्का सा घी डाला है और हमने लिए हैं बादाम। 1 मुट्ठी बादाम लिए हमने, लगभग लिए हमने 50 ग्राम बादाम। इनको भी अच्छे से भून लिया है। अब देखिए निकाल लिया हमने बादाम को कढ़ाई से बाहर। फिर से हमने तेल डाला है, सॉरी तेल नहीं, घी डाला है और घी डाल देंगे हम। 1 चम्मच घी और डालेंगे। इस बार हमने घी का ज़्यादा इस्तेमाल किया है। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें घी का ज़्यादा इस्तेमाल करना पड़ता है, क्योंकि बिना घी के रेसिपी नहीं बन सकती। और घी होना चाहिए देसी, बिल्कुल घर का। डालडा घी में या रिफाइंड ऑयल में ये रेसिपी नहीं बन सकती। तो देखिए हमने आटा लिया था, 2 कटोरी गेहूं का आटा है ये, और इसको हमने छान लिया और डाल दिया कढ़ाई में। और इसको चलाते हुए हमें अच्छे से भून लेंगे। इस आटे का बिल्कुल कच्चापन हमें निकाल देना है, तब तक हमें भूनना है। देखिए और इधर देखिए हमने गोंद को भी भून लिया है, बादाम भी भून लिया अच्छे से और अलसी को भी अच्छे से भून लिया है। और आटे को भी हम अच्छे से भून लेंगे। एक चीज़ और है जो हम इसमें डालेंगे, वो मैं आपको बताऊंगी आगे। तो देखिए आटे को हम इस तरह से भून लेंगे। थोड़ा सा आटा मेरे गैस पर गिर गया है, क्योंकि मैंने एक हाथ से कैमरा पकड़ा हुआ है और एक हाथ से मैं आपको दिखा रही हूँ। तो देखिए आटा हमारा अच्छे से भून चुका है। ये देखिए इस आटे का बिल्कुल कच्चापन निकल चुका है। अब इसको निकाल लेंगे हम एक प्लेट में। आटा हमारा भून चुका है और इधर हमारे जो हमने ड्राई फ्रूट, गोंद और अलसी और बादाम भुने थे वो भी हमारे ठंडे हो चुके हैं। अब इसको भी हम साइड में रख देंगे आटे को। और जो हमारे, अब देखिए हमने कढ़ाई फिर से रख दी है गैस पर और इसमें फिर से हमने डाला है लगभग आधी चम्मच घी।
और देखिए हमने लिया है नारियल, नारियल को हमने पीस लिया है बारीक, फाइन पाउडर बना लिया है। और अब इसको नारियल के जो हमने पाउडर बनाया है इसको भी हम भून लेंगे लगभग 2 से 3 मिनट के लिए। घी हमने इसमें कम इस्तेमाल किया है क्योंकि नारियल में भी काफ़ी ऑयल होता है नारियल का, तो घी का इसमें ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता। इसको भी अच्छे से भून लेंगे। और आपको याद दिला दूँ, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिए गोंद हमारा ठंडा हो चुका है। अब हम गोंद को डालेंगे मिक्सी जार में और इसको पीस लेंगे। देखिए गोंद हमारा पीस चुका है, एकदम फाइन पाउडर हमारा इसका बन चुका है। अगर आप चाहे तो मिक्सी जार में भी पीस सकते हैं या इस किसी मैसर से इसको मैश भी कर सकते हैं, आसानी से फूट जाता है, इतना सॉफ्ट हो जाता है गोंद। देखिए अब अलसी है, अलसी को भी हम पीस लेंगे। इसको हमें ज़्यादा नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा रखना है। सारी अलसी को डाल दिया हमने मिक्सी जार के अंदर। देखिए अब इसको भी हम पीस लेते हैं। देखिए अलसी को भी हमने पीस लिया है, थोड़ा दरदरा पाउडर हमने इसका बनाया है, ज़्यादा नहीं पीसना है। अब इसको भी हम इसी प्लेट में निकाल लेंगे जिसमें हमने गोंद निकाला था। अब बचा है हमारे बादाम, तो बादाम को भी हम इसी तरह से पीस लेंगे। ये रेसिपी बनाने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल करना है। मैंने सिर्फ इसमें 2 ही ड्राई फ्रूट डाले हैं, नारियल और बादाम। आप चाहे तो जितने भी आपके पास ड्राई फ्रूट हैं वो डाल सकते हैं। ये रेसिपी उतनी ही हेल्दी बनेगी और अच्छी बनेगी। अब देखिए बादाम भी हमने पीस करके रख लिए हैं। अब फिर से हमने कढ़ाई में डाल दिया है घी। घी हमने 1 चम्मच डाला है। अब हमने गुड़ को रखा था फोड़कर, गुड़ लिया है हमने 500 ग्राम। अब गुड़ में डाल देते हैं हम पानी। पानी डाला है हमने 1 कप और इस तरह से गुड़ को मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह से इतना मेल्ट हो चुका है हमारा गुड़। इसको हमें और अच्छे से पकाना है, अच्छे से उबाल आना चाहिए। और इसमें जो आपको बारीक बारीक दिख रहे हैं ये मैंने डाली है हरी इलायची कूट करके। आप हरी इलायची डाल सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं। देखिए जब तक हमारा गुड़ मेल्ट हो रहा है, बाहर का नज़ारा ऐसा है। शाम का टाइम है जब मैंने ये रेसिपी बनाई थी। देखिए गुड़ हमारा अच्छे से पक चुका है। अब इसमें डाल देंगे हम आटे को, जो हमने आटा अच्छे से भून करके रखा हुआ था, और अच्छे से कर लेंगे मिक्स। देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहे तो थोड़ा थोड़ा करके भी आटा डाल सकते हैं। अब मैंने डाल दिया इसमें नारियल का बरूदा और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए और सारे ड्राई फ्रूट जितने भी हमने पीस करके रखे हुए थे थोड़े थोड़े करके इसमें अच्छे से मिला लेंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस के फ्लेम को हम कर देंगे लो। देखिए कितनी आसानी से मिक्स हो रहा है और धीरे धीरे ये अपने आप ये भी चिपक रहा है, लेकिन धीरे धीरे जब हम इसको मिक्स करेंगे तो ये कढ़ाई में से भी छूटने लगेगा, मतलब चिपकेगा नहीं। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए कितना अच्छे से हमारा सारे जो भी ड्राई फ्रूट थे और आटा था सारे मिक्स हो चुके हैं। ये देखिए अब लेंगे हम एक थाली या आप कोई ट्रे भी ले सकते हैं, कोई भी कंटेनर ले सकते हैं। उसमें डाल देंगे हम घी। घी को मैंने गरम करके डाला है क्योंकि इस समय सर्दियाँ चल रही हैं। और इस तरह से सारे चारों तरफ इसको लगा देंगे ब्रश की मदद से।
हम लोग तो हर साल जाड़ों में ये रेसिपी बनाते हैं घर में। आप कमेंट में बताना कि आप बनाते हैं, खाते हैं या नहीं। ये ज़रूर बनाना चाहिए क्योंकि ये शरीर के लिए बहुत हेल्दी होता है जाड़ों में। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक शेयर भी कर दीजिए। देखिए इस तरह से हम इसको सेट कर देंगे चम्मच की मदद से। ये देखिए इस तरह से अच्छे से प्रेस करते हुए सारे मसाले को अच्छे से हम मिक्स मतलब सेट कर देंगे और इसको रेस्ट के लिए छोड़ देंगे हम 1 घंटे के लिए। ठंडा मौसम है तो इसलिए ये आप चाहे तो इसको फ्रिज में भी रख कर सेट कर सकते हैं, मतलब ठंडा कर सकते हैं, या आप इसको नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे भी रख सकते हैं। आसानी से ये बढ़िया से सेट हो जाएगा। अब देखिए इस तरह से हमने इसको कर लिया है, बिल्कुल रेस्ट रख दिया था, रेस्ट के लिए 1 घंटे के लिए। और हमने लिया एक चाकू और चाकू की मदद से हम इस तरह से देखिए काट लेंगे। देखिए कितनी आसानी से ये कट रहा है। बहुत सॉफ्ट बर्फ़ी या मिठाई बनकर ये तैयार होती है, बिल्कुल एकदम मुंह में घुल जाने वाली। और हेल्दी इतनी होती है, जो कोई मिठाई खाना पसंद नहीं करता या खाना अवॉइड करता है वो भी इसको बार बार बना करके खाएगा क्योंकि ये बहुत हेल्दी होती है। ना तो इससे मोटापा बढ़ता है बल्कि मोटापा घटता है, क्योंकि इसमें सारे जो भी सामान हमने यूज़ किया है वो बहुत ही हेल्दी है और वज़न घटाने में हमारे लिए लाभकारी साबित होता है। तो देखिए हमने पीस कट कर लिए हैं। अब मैं आपको एक पीस उठा करके दिखाती हूँ कितना अच्छा बना है। देखिए कितना आसानी से कट गया है और देखिए बिल्कुल भी चिपक भी नहीं रहा है। ये देखिए कितना अच्छी बर्फ़ी अरे मिठाई हमारी बन करके तैयार हुई है। आप चाहे तो इसको लड्डू का शेप भी इसमें दे सकते हैं। ये देखिए अब सर्व करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और ये रेसिपी मेरे हस्बैंड को इतनी पसंद आई कि वो बार बार बनवा करके खाते हैं हर सर्दियों में। ये देखिए